एक वसी व अरीज जंगल के कल्ब में, जहाँ सब्ज पत्ते सरगोशियां करते थे और सूरज की सुनहरी किरणें दरख्तों की चोटियों से छन छन कर जमीन पर गिरती थी, वहाँ दो अनोखे दोस्त रहते थे। मैको, एक शरारती बंदर जिसकी आंखों में तजस्सुस और जिस्म में बेपनाह फुर्ती थी, और इलारा, एक अक्लमंद हाथी जिसके हर कदम से वकार टपकता था। मैको दरख्तों के दरमियान बुलंदियों पर रहता था। इसकी दुनिया बैलों, टहनियों और बुलंद छलांगों से बनी थी। वो हुआ की मानिंद तेज और पर की तरह हल्का था, हर वक्त हंसता, दौड़ता और खेलता रहता। इसकी रोजमर्रा की जिंदगी शरारतों से भरपूर थी। कभी वो परिंदों की नजरों से बचकर केले चरा लेता, कभी सुस्त मगरमच्छों पर झूलता, तो कभी सूरज की किरणों के साथ दौड़ लगाता। दूसरी तरफ इलारा जंगल की रूह थी। वो एक धीमे बहाव की तरह चलती, वकार और सब्र के साथ। इसके बड़े कान जंगल की हल्की से हल्की आवाज भी सुन लेते, और उसकी गहरी आंखों में कई मौसमों की दानाई छपी थी। इसे चांदनी रातों के रास्ते भी याद थे, और जमीन के नीचे जड़ों की खामोश कहानियां भी सुनाई देती थी। दोनों की दोस्ती जंगल के दूसरे जानवरों के लिए हैरान कुन थी। एक बातूनी बंदर और एक खामोश हाथी आखिर कैसे दोस्त हो सकते थे? मगर मैको और इलारा ने कभी फर्क को दीवार नहीं बनाया। वो हंसते साथ, घूमते साथ, और जब जरूरत पड़ती तो एक दूसरे के साथ खड़े हो जाते। एक दिन सुबह के वक्त, जब सूरज अभी नरमी से तुलू हो रहा था, जंगल में बेचैनी की एक लहर सी दौड़ गई। हवा में खुश्की थी, परिंदों की चहचहाहट धीमी पड़ गई थी, पत्ते मुरझा रहे थे, और सब कुछ ऐसे रुकने लगा था। मैको, जो अपने रोजमर्रा के झूलों में मसरूफ था, रुक गया। कुछ गड़बड़ है, उसने कहा, और दरख्तों से नीचे उतरकर इलारा के पास पहुंचा, जो दरिया के किनारे खामोश खड़ी थी, अपनी सूंड से मिट्टी को छू रही थी। दरिया सुकड़ गया है, इलारा ने आहिस्ता से कहा, पानी की इस धार को देखते हुए जो अब महज एक कीचड़ भरा नाला बन चुकी थी। मैको ने अपने सर को खुजा। शायद दरिया नींद में है। लेकिन इलारा की आंखों में संजीदगी थी। हुआ खुश्की की खबर लाई है, कहत आने वाला है। ये लफ्ज जंगल के लिए खतरे की घंटी था। खामोशी छा गई। चंद दिनों में जंगल का मंजर ही बदल गया। दरख्तों ने वक्त से पहले अपने पत्ते गिरा दिए, फल कम होते गए, और पानी के जौहर सूख कर दरारों वाली जमीन में बदल गए। जानवरों के दिलों में खौफ सरायत कर गया। एक दिन बड़े बबूल के दरख्त के नीचे सब जानवर जमा हुए। तोते बेचैनी से बोल रहे थे, हिरन अपने सन्नग हिलाते हुए इधर अलिफादेर देख रहे थे, और मेंढक परेशानी से टुआ रहे थे। हमें कोई हल चाहिए, शेर टोबा गिर जा। पानी खत्म होता जा रहा है। मैं कहती हूँ हमें मशरिक की तरफ सफर करना चाहिए, ज़ेब्रा ज़ारा ने मशवरा दिया। सुना है वहाँ बारिश हुई है। लेकिन वो सफर खतरनाक है, बूढ़े कछुए बाकू ने खबरदार किया। और अगर वो बातें गलत निकले तो? इन सब बातों के दरमियान मैको खड़ा हुआ, यकीनन जितना एक बंदर खड़ा हो सकता है। मैं सबसे ऊंचे दरख्तों पर चढ़कर फल तलाश करूंगा। मुझे छुपे हुए बागात का इल्म है। मैं सबको खाना ला कर दूंगा। ये बात सुनते ही परिंदों और बंदरों में खुशी की लहर दौड़ गई, लेकिन इलारा ने नरमी से अपनी सूंड बुलंद की। ये एक खूबसूरत इरादा है, मैको। लेकिन जब दरख्तों पर भी फल ना रहेंगे तब? हमें पानी चाहिए, सिर्फ खुराक से बात नहीं बनेगी। अगर हम जमीन को गहराई में खोदें तो शायद हमें ज़ेर जमीन पानी मिल जाए। एक खामोशी छा गई। मैको ने भनवे चढ़ाए। खोदना? वो तो बहुत सुस्त तरीका है। और अगर वो कामयाब ना हुआ तो? इलारा ने मोहब्बत भरी नजरों से जवाब दिया, और अगर कामयाब हो गया तो? दोनों ही मदद करना चाहते थे, लेकिन उनके तरीके अलग थे। वे आसमान की बुलंदी बमुकाबला जमीन की गहराई, तेजी बमुकाबला सब। इनकी दोस्ती पर पहली बार इख्तिलाफ का साया पड़ा। अगली सुबह मैको पूरे अज़्म के साथ जंगल में निकल पड़ा। वो अपनी पसंदीदा बैलों पर झूलता ऊंचे पहाड़ों तक जा पहुंचा, और उन तमाम छुपे हुए बागात को तलाश करने लगा जिनका इसे बचपन से इल्म था। इसने तेज हवाओं से दोस्ती की, झिझकते उल्लू के साथ बातचीत की,
और हर मुमकिन दरख्त पर छानबीन की, मगर जहां भी वो पहुंचता वहां तो दरख्त खाली होते या उन पर पहले ही से भूखे जानवर काबिज होते। हर शाख, हर बैल, हर फल या तो गायब था खुश्क। एक रात वो थक हार कर एक शाख पर बैठा आसमान को तकने लगा। तारे खामोशी से झिलमिला रहे थे। मैं कोशिश कर रहा हूं, उसने आहिस्ता से कहा, फिर भी कुछ क्यों नहीं हो रहा। उधर इलारा ने अपना काम तन्हाई में शुरू कर दिया था। इसने जंगल के सबसे पुराने अंजीर के दरख्त के नीचे एक जगह चुनी। अपने मजबूत कदमों, लंबी सूंड और मजबूत दांतों की मदद से वो मिट्टी को आहिस्ता आहिस्ता खोदने लगी। वो मिट्टी की खुशबू को महसूस करती, उसकी नमी को परखती और जमीन के पैगामों को सुनती। कुछ ही दिनों में चंद जानवर उसके साथ शामिल हो गए। एक शर्मीला पेंगुलन खानदान, कुछ जंगली सुअर और कांटों से भरे चंद नौजवान सा। वो सब दिन रात एक होकर मिट्टी खोदने लगे। इन सब का एक साथ काम करना खामोशी में भी एक हारमोनी पैदा करता, एक ऐसा सुकून, एक ऐसी उम्मीद जो मैको के दिल को छू गए। एक दिन जब मैको दरख्तों से गुजरते हुए नीचे झांका और इलारा को अपने साथियों के साथ मेहनत करते देखा, तो इसके दिल में कुछ टूटा, शायद गुरूर, शायद तन्हाई। वो खामोश हो गया और एक लम्हे को वहीं रख गया, सोच में डूबा। मैको इस रात दरख्तों पर नहीं सोया। वो नीचे एक पत्थर पर बैठा रहा, चांद की रोशनी में इलारा और उसके साथियों को देखता रहा। वो थके हुए थे, मगर उनकी आंखों में उम्मीद की चमक थी। इनकी हरकतें सुस्त जरूर थीं, मगर इनमें यकजहती थी। हर तेपर, हर झोंका, हर कदम जैसे एक वादे के साथ जुड़ा था, हम पानी तलाश कर लेंगे। मैको का दिल बेचैन होने लगा। शायद मेरी राह में जोश था, लेकिन इलारा की राह में दानाई है, इसने दिल में सोचा। मैं ऊपर देखता रहा, मगर असल जवाब शायद नीचे छुपा है। अगली सुबह जब सूरज उफक पर सुनहरी हाला बनकर उभरा, मैको आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतरा। इलारा इसे आते देखकर चौंकी, मगर उसकी आंखों में सिर्फ खुशी थी। मैको ने थोड़ा झिझकते हुए कहा, इलारा, शायद मैं भी मदद कर सकता हूं। मेरे हाथ छोटे हैं, मैं उनसे तंग जगहों में खोद सकता हूं। इलारा ने गर्मजोशी से मुस्कुराते हुए सूंड आगे बढ़ाई। जब हम साथ होंगे तो जरूर कामयाब होंगे। वो दोनों साथ हो गए, जमीन खोदते, मिट्टी हटाते और उम्मीद के बीज बोते। जहां इलारा की ताकत काम आती, वहां मैको की फुर्ती। वो एक दूसरे की कमजोरियों को सहारा देते और खूबियों को निखारते। चंद दिन बाद जब सूरज उरूज पर था और जानवर गर्मी से बेहाल, अचानक जमीन से एक ठंडी नमी की खुशबू अलिफाटे। इलारा ने सूंड से जमीन को महसूस किया। फिर एक लम्हे में एक नरम सा बिलबिला, फिर एक और फिर एक छोटा सा चश्मा अलिफाबल पड़ा। ठंडा मीठा पानी जमीन से बाहर आया, जैसे खुद फितरत ने उनकी मेहनत का इनाम दिया हो। पानी का फूटना जैसे एक मोजिज़ा था। जमीन के अंदर से ठंडी नमी की खुशबू चारों तरफ फैल गई और जंगल की खामोश फिजा एकदम खुशी से गूंज उठी। सबसे पहले वो नन्हे मेंढक दौड़े आए, जो दिनों से अपने सूखे जोहड़ के किनारे गमगीन बैठे थे। इनके पीछे हिरन, नील गाय, परिंदे, खारपुश्त, हता कि वो खफा शेर भी आया जो पहले वावेला मचा रहा था। सब हैरत से इस चश्मे के गिर्द जमा हो गए। इलारा ने एक तरफ हटकर सबको पानी पीने की जगह दी और मैको दरख्तों से बड़ी पत्तियां लाकर उन जानवरों के लिए पानी जमा करने लगा जो कमजोर थे या छोटे। हर जानवर ने अपनी प्यास बुझाई, मगर साथ ही मैको और इलारा को आंखों में तशक्कुर लिए देखा। हमने बचा लिया जंगल को, मैको ने आहिस्ता से कहा, गहरे सांस लेते हुए। इलारा ने नरमी से सर हिलाया। हमने नहीं, हम सब ने। जैसे ही पानी का चश्मा बहने लगा, अर्द गिर्द की जमीन भी सरसब्ज होने लगी। खुश्क पत्ते ताजा हो गए, छोटे बीज जो बरसों से जमीन में छुपे थे, अब कुंपले निकालने लगे। जंगल ने एक नई सांस ली। जानवरों ने मिलकर इस जगह के गिर्द एक कुदरती हौज बनाया ताकि पानी जाए ना हो। कुछ ने बारी बारी निगरानी की जिम्मेदारी ली।
और सब ने एक बात मानी, ये सिर्फ पानी का चश्मा नहीं, उम्मीद का चश्मा है। दिन गुजरते गए, जंगल में जिंदगी दोबारा लूट आए। दरख्तों पर हरियाली छा गई, परिंदे फिर से गाने लगे और जानवरों के चेहरों पर सुकून लूट आया। लेकिन इस सारी तब्दीली के बीच एक चीज सबसे ज्यादा रोशन थी, मैको और इलारा की दोस्ती। अब वो सिर्फ दोस्त नहीं थे, वो एक मिसाल बन चुके थे। जहां मैको की तेजी और जोश ने हौसला दिया, वहीं इलारा की समझदारी और सब्र ने रहनुमाई की। जंगल के हर कोने में बच्चे जानवरों को उनकी कहानी सुनाते और बड़े जानवर इसमें से सबक हासिल करते। एक दिन जब सूरज अपनी नर्म सुनहरी रोशनी में सब कुछ नहला रहा था, मैको इलारा के पास आकर बैठा। याद है जब मैं सिर्फ फल ढूंढने निकला था, मैको ने मुस्कुराकर कहा, मुझे लगा था बस अलिफा चेल कूद से सब कुछ ठीक हो जाएगा। इलारा हंस दी, इसकी हंसी दरिया के बहाव जैसी हल्की और खुशगवार थी। और मुझे लगा था सिर्फ सब्र काफी होगा। फिर दोनों ने एक साथ कहा, लेकिन हम दोनों की जरूरत थी। यही उनकी कहानी का सबसे बड़ा सबक था कि हर एक के पास कुछ खास होता है, और जब हम अपनी खूबियों को एक दूसरे के साथ बांटते हैं तो नामुमकिन को मुमकिन बना सकते हैं। इस दिन से जंगल में एक कहावत मशहूर हो गई, जब आसमान की परवाज जमीन की गहराई से मिले तब ही असल मौजिज़ा जन्म लेता है। मैको और इलारा ने मजीद कई मुहिम्मात की, कई चैलेंजेस का सामना किया, लेकिन अब उनके दिलों में एक पुख्ता यकीन था कि मिलकर हर तूफान का सामना किया जा सकता है।